الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي المتيع المبين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا خدا بحر جناب مصطفى امداد کن یا رسول اللہ از بحر خدا امداد کن یا شہید کربلا یا دافع کرب و بلا گل رخا شہزادہ گلگو قبا امداد کن غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد بگرداب بلا افتادہ کشتی مدد کن مدد کن مدد کن یا معین الدین چشتی قادریم نعرے یا غوث اعظم بی زنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم بی زنم بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلو علیہ وآلہ کروں تیرے نام پہ جان فدا نہ بس ایک جان دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑو جہاں نہیں جس کو اپنے نبی سے جتنا پیار ہے اتنی آواز کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا مولانا محمد بعدن الجود والکرم وآلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاتوں و سلامن علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ کاش اپنا بھی وطن ہوتا تو اچھا تھا مدینہ کاش اپنا بھی وطن ہوتا تو اچھا تھا وہی گلزار اپنا بھی چمن ہوتا تو اچھا تھا نکل جاتا ہمارا دم نبی کا نام لے لے کر مدینے میں میرا گور و کفن ہوتا تو اچھا تھا صحابہ کے سپاہی ہم زمانے بھر میں کہلائے صحابہ کی طرح اپنا چلن ہوتا تو اچھا تھا عزیزان ملت اسلامیہ آج کی محفل پاک جمال طیبہ کانفرنس کے نام سے منعقد کی گئی ہے میں چاہتا ہوں کہ بڑی محبتوں کے ساتھ آپ نے اب تک میرے مصطفیٰ کے مدینے کا ذکر سنا ہے میں چاہوں گا ان ممبر رسول پہ تشریف فرما ان مقتدر علماء اکرام کی دعاؤں کے ساتھ چاہتا ہوں کہ تھوڑی سی آج شہر مدینہ کی تاریخ میں گفتگو ہو جائے بس ہاں جمال طیبہ کانفرنس ہے تاریخ طیبہ آج تھوڑی سن لیں انداز بیان میرا بہت شوق نہیں ہے شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات اگر آپ لوگ زبان ادھار کی لے کے بیٹھے ہیں تو بند رکھئے اور اگر یہ صدقہ احمد مختار کا ہے تو ذرا بول کے دکھائیے اللہ سلامت رکھے یہ جوان کمیٹی والے ہیں یہ کمیٹی والے ہیں سارے مل کے یہ بتا دو ہم سب مدینے والے ہیں سبحان اللہ اللہ کرے یہ آواز میرے مصطفیٰ کے گنبد خضرا تک پہنچے ہاں اور فرشتے کہے آقا آج جھارکھنڈ کی سرزمین سے لکڑ گڑا میں کچھ عاشق بیٹھے ہیں وہ محبوب مدینہ مدینہ کر رہے ہیں کاش فرشتے اتنا کہتے ہیں اور محبوب مسکرا کے کہتے ہیں فرشتوں پیچھے ہٹ جاؤ آج دیوانوں کے اور میرے بیچ میں کوئی فاصلہ نہیں رہ جائے گا زبان ان کی ہوگی کان مدینے والے کے ہو جائے واللہ وہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے اتنا بھی تو ہو کوئی جو آہ کرے دل سے شاہد میں پوچھنا چاہیتا ہوں کون سا دل ہے جو یاد طیبہ میں نہ تھڑکتا ہو کون سی آنکھ ہے جو غم مدینہ میں نہ بہتی ہو کون سا سینہ ہے جو میرے محبوب کے مدینے کی یاد سے معمور نہ ہو ہاں شاہد جوان ہو یا بوڑھا بچہ ہو یا عورت ہو یا بیٹی یا ماں کوئی بھی ہو خدا کی قسم کوئی ایسا نہیں ہو سکتا جسے زندگی میں مصطفیٰ کے مدینے کی یاد نہ آتی ہم نے تو صاحب یہاں تک دیکھا ہے جب قافلے مدینے کی طرف جاتے ہیں وہ کتنے عاشق حاجیوں کو چھوڑنے جاتے ہیں پیچھے چلتے ہیں آنسو بہاتے ہیں اور یاد رکھنا یارو واللہ وہ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے اتنا بھی تو ہو کوئی جو آگ کرے دل سے خدا کی قسم ان کی رحمت للعالمینی پہ قربان جائیں امروحہ کی زمین سے ایک امیر ترین شخص حج کے لیے روانہ ہوا حضرت جی ذرا توجہ کریں اب جتنی دیر میری گفتگو ہو سارے پلان بند کر دیں ہاں امروحہ کی زمین سے اللہ جزائے خیر دے
सुभान अल्लाह, अमरोहा की जमीन से एक अमीर तरीन शख्स शहर मदीना के लिए निकला। उसके दरवाजे पे एक नौकर था, काम किया करता था। अपने मालिक को रुख्सत करने वो भी चला, सब छोड़ के आ गए। लेकिन ये मुसाफिर अपने मालिक के पीछे पीछे और ज्यादा दूर तक गया। जब ये और ज्यादा चला, मालिक कहने लगा तू वापस नहीं जाता? उसने कहा वापस तो चला जाऊंगा, बस एक बात कहने आया हूं। का कौन सी बात? का जब मेरे नबी के मजार पे पहुंचे ना तो इतना कह देना हुजूर एक दीवाना तड़पता हिंदुस्तान में छोड़ आया। अल्लाह अकबर। जैसी बात इतनी कही ना, वो हंसा, हंस के कहने लगा कि मदीना जाने के लिए पैसा चाहिए, आंसुओं से क्या बनता है। मगर उसने कहा था तू जाकर मेरे नबी से सिर्फ हाले दिल बयान कर देना और आंखों देख ही कह देना हुजूर एक को रोता छोड़ के आया हूँ। ये मुस्तफा के मदीने पहुंचा, इसने जैसी हाजरी दी ना जाके, अभी इसने बात ना कही थी मेरे नबी के मजार से आवाज आई तू तो चला आया है, मेरे आशिक को तड़पता छोड़ आया है। हाँ जी, मेरे आशिक को तड़पता छोड़ आया है। तड़प गया, बदन दहल गया। हुजूर चाहते क्या हैं? मेरे नबी ने फरमाया तेरी हाजरी बात में कबूल होगी, दीवाने को पहले बुलाया जाए। अगर वो कह दें तो फिर दौलत की जरूरत नहीं है। खुदा की कसम, बंदा इश्क के पर लगा के उड़ने लग जाता है। ओ यार, ये नबी का मदीना है। जरा सच बताइए, जब कभी मदीने की बात आती है तो दिल में कुछ उमंगे नहीं उठती है? लोगों ने बॉर्डर लगाए, फ्लेक्सियां लगाई, फला शहर हसीन है, फला शहर खूबसूरत है, लेकिन ये मेरे नबी का मदीना है, ये मेरे नबी का मदीना है। कोई फ्लेक्सी लगे ना लगे, कोई ऐलान करे ना करे, और साकी लाखों के मजमे में मदीना कह दो, अगर एक दिल भी ऐसा हो जो धड़कना शुरू ना कर दे मदीने के नाम पर, फिर गिरबान आके पड़ जाए। मदीना काश अपना भी वतन होता तो अच्छा था, वही गुलजार अपना भी चमन होता तो अच्छा था। जवानों, मेरे नबी ने फरमाया हो सके तो मेरे मदीने में आके मर जाना। अल्लाह अकबर। आ गए कब्र में भी छुड़वाने, दर्द कितना है उम्मती के लिए। मेरे नबी ने फरमाया हो सके तो मेरे मदीने में आके मरना, मुमकिन हो सके मदीने में आके मरना। अल्लाह अकबर। सहाबा कहते हैं हुजूर अगर कोई मदीने ना आके मर सका, फरमाया अगर मदीने में आके मर ना सको तो कम से कम मदीने में मरने की तमन्ना लेके मर जाना। अल्लाह अकबर। अगर तैबा में आके मर ना सको तो मेरे शहर में मरने की तमन्ना लेके मर जाना। सहाबा ने अर्ज की थी हुजूर नतीजा क्या निकलेगा? आका फरमाते हैं सुनो मेरे सहाबा, जो कोई मेरे मदीने में आके मरेगा जन्नतुल बकी में दफन होगा। कहा हुजूर अगर यहाँ दफन ना हो सका, फरमाया कहीं का रहने वाला हो सिर्फ मदीने की तमन्ना लेके मर जाए, हुजूर नतीजा क्या होगा? आका फरमाते हैं अगर कोई मदीने में आके मरा तो जब मैं कयामत के दिन अपनी कब्र में अनवर से उठूंगा तो तनखा नहीं आऊंगा बल्कि जन्नतुल बकी के दफन होने वालों को साथ लूंगा। कहा था हुजूर अगर किसी को जन्नतुल बकी में मदफून होने की जगह न मिल सके सरकार फिर क्या मिलेगा? तो मुस्तफा ने फरमाया था और सुनो मदीने की तमन्ना लेके हिंदुस्तान में मर जाना, मरोगे हिंदुस्तान में, उठाए मदीने के कब्रिस्तान से। वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, हम मुफलिस का मोल चुकाएं अपने हाथ ही खाली। आशादी, ये मेरे मुस्तफा का मदीना है। एक बात याद आ रही है, इजाजत हो तो बता दूं। और साकिब, ये जितने मेरी निगाहों के सामने हैं सबके चेहरे बता रहे हैं कि यहाँ लंगर लेने नहीं बैठे, यहाँ करंसी बदलने नहीं बैठे, यहाँ कलोनी के लालच में नहीं बैठे, यहाँ गरीबी का भत्ता लेने नहीं बैठे, यहाँ जितने बैठे हैं हजरत जी सिर्फ इस उम्मीद पे बैठे हैं काश मेरे नबी का इधर से गुजर हो जाए। सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागाह या रसूल अल्लाह। बच्चे बच्चे की ख्वाहिश यही है काश मुस्तफा करम फरमा दे। और साकिब, किसी को भी उठा के पूछ लो आधी रात को क्यों बैठा है,
और तुझे बिस्तर पे होना चाहिए था। और कोई तो इश्क है जो तुम्हें खींच रहा है, कोई तो चाहत है जो तुम्हें उठने नहीं दे रही। और जब पूछोगे वो कौन सी चाहत है, कसम से आवाज यही आएगी, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। हाँ जी, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। उनके इश्क के लिए जुब्बा और दस्तार जरूरी नहीं, उनके इश्क के लिए बालों की सफेदी जरूरी नहीं, और उनके इश्क के लिए साकिब अक्ल होना जरूरी नहीं है। रब चाहता के तो पत्थरों के जिगर में भी मुस्तफा का इश्क उतार देता। मदीने की जमीन है गुम्बदे खजरा की, वो नबी के जाल मजार की सुनहरी जालियां। अल्लाह करे हर आशिक की आंख उस वक्त तक बंद ना हो जब तक नबी का मजार न देख ले। आज जमाले तैबा कॉन्फ्रेंस है, हाँ साहिब नबी के मदीने से प्यार करो, नबी के मदीने से प्यार करो। कितने अमीर हो के मदीना ना जा सके, जाते वही है जिनको बुलाते हैं मुस्तफा। हाँ साकिब, दौलत पे अमीर भरोसा करके जीता है कि जब चाहूंगा टिकट बनवाऊंगा चला जाऊंगा, लेकिन जब गरीब को मदीना याद आता है ना, वो पहले जेब देखता है। मुफलिसी एहसास दिलाती है तू गरीब है, फिर असबाब देखता है, असबाब भी साथ छोड़ जाते हैं। फिर जब कोई जरिया नजर नहीं आता ना, तो चेहरे पे कपड़ा डाल के रो के कहता, महबूब मेरे लिए जाना मुश्किल है, तेरे लिए बुलाना आसान है। और फिर जब वो रोता है, खुदा की कसम आंसू निकलने की देर होती है, यहाँ तो बस नकदों नकदों के फैसले हो जाते हैं। आज भी आवाज आती है बरेली शरीफ से, जान दे दो वादे दीदार पर, नकद अपना दाम हो ही जाएगा, साई लो दामन सखी का थाम लो, कुछ न कुछ इनाम हो ही जाएगा, कुछ ना कुछ इनाम हो ही जाएगा। कैसे कैसे आशिक हैं, अल्लाह की कसम मैं आज किसी जवान आशिक की कहानी नहीं बयान करता। और बिलाल के इश्क की कहानी जमाने में मशहूर है, वैसे करनी की दास्तान किसने ना सुनी। आओ आज एक बच्चे के इश्क की कहानी बता दो। तवज्जो है, सारे सुनने बैठे हैं ना, जरा सारे कह दें या रसूल अल्लाह। हाँ, गुम्बदे खजरा है, सुनहरी जालियां हैं, छोटा सा बच्चा है, यूं हाथ बांध के खड़ा है और रो के कहता, महबूब मैं तेरा मेहमान हूं, आज तीन दिन हो गए मैंने खाना नहीं खाया, आज तीन दिन हो गए मैंने खाना नहीं खाया। जैसी बच्चे ने इतना कहा, एक मौलाना पीछे से आए, कंधे पे हाथ रखा, कहने लगे बेटे क्या कहा? उसने कहा मैंने तीन दिन से खाना नहीं खाया। मौलाना ने बच्चे का हाथ पकड़ा, ले गए अपने कमरे पे, खाना लगा दिया। बच्चा बस कुछ सोच रहा था, मौलाना कहने लगे बेटे जल्दी खाना खा ले, माँ रास्ता तक रही होगी, बेटे जल्दी खा, बाप तुझे तलाश करने निकल जाएगा। बच्चे की आंख में आंसू आ गए, रोके कहने लगा, हजरत माए उनकी इंतजार करती हैं जिनके सर पे ममता का आंचल होता है, बाप उनके रास्ता तका करते हैं जिनके सर पे बाप की शफकतों का हाथ होता है। कहने लगा, हजरत मेरा तो बाप भी नहीं है, मेरी माँ भी नहीं, मैं यतीम हूँ। इतना मौलाना ने सुना, आंखें नीची करके कहने लगे, बेटे कहाँ का रहने वाला है, किस खानदान से ताल्लुक रखता है? बच्चे ने कहा था, हजरत मुझे सैयद कहा जाता है, मैं नबी के खानदान से ताल्लुक रखता हूँ। जैसे इतनी बात बच्चे ने कही थी, मौलाना की आंखों में आंसू आ गए, कहने लगे, बेटे अगर तू चाहे तो ऐसा कर, हमारे शहर चलना। बच्चा कहने लगा, क्या मिलेगा शहर में? मौलाना कहने लगे, तू नबी की औलाद में से है, जब हमारे शहर जाएगा ना, हमारे शहर वाले तुझे कांधे पे बैठाएंगे, चलने के लिए आलीशान गाड़ियां होंगी, रहने के लिए आला मकान होंगे, बेहतरीन बंगले होंगे, आज बेहतर से बेहतर खाना दिया जाएगा। बच्चे के हाथ में लुकमा है, और साकिब तीन दिन की भूख बच्चे की थी, अगर तीन दिन की भूख के बाद किसी के आगे सूखी रोटी डाल दो तो दुनिया भौंकती रहे वो नहीं सुनेगा, बल्कि सीधी रोटी को मुंह के अंदर लाएगा। मगर कुर्बान जाओ बच्चे की मोहब्बत पर। जैसी मौलाना ने शहर छोड़ने की बात की थी, बच्चे ने लुकमा हाथ में रखा है, मौलाना कहने लगे, बेटा हमारे शहर चलेगा? बच्चा कहने लगा, मौलाना क्या क्या मिलेगा? आपके शहर में मकान भी मिलेगा, कहा हाँ मिलेगा, गाड़ी भी मिलेगी, कहा हाँ मिलेगी, बंगला भी मिलेगा, हाँ मिलेगा, लोग इज्जत से नवाजेंगे, हाँ इज्जतों से नवाजेंगे। जब इतना बच्चे ने सुना है, मौलाना का हाथ पकड़ा है, लुकमा वही छोड़ दिया है और सीधा लाया मेरे नबी के गुम्बदे खजरा के सामने और लाके खड़ा करके कहता है, मौलाना अब जरा मेरी बात का जवाब
जवाब दीजिए। हाँ बेटे बोलो, क्या बात है? अब जरा तवज्जो से सुनना, कोई आशिक चुप नहीं बैठेगा। बात बड़ी दर्द भरी बच्चे ने कही थी। बच्चे ने कहा था, मौलाना क्या आपके शहर में गाड़ी मिलेगी? कहा हाँ मिलेगी। रहने को बंगला भी मिलेगा? हाँ मिलेगा। लोग इज्जतें भी देंगे? हाँ इज्जतें भी देंगे। अच्छा खाना भी खिलाएंगे? हाँ अच्छा खाना भी खिलाएंगे। जैसे इतना कहा, मौलाना सब कुछ मिलेगा? हाँ सब कुछ मिलेगा। तब बच्चे ने उंगली उठाई मुस्तफा के गुंबद खजरा की तरफ और कहा था, मौलाना सब कुछ मिलेगा क्या? नबी का गुंबद खजरा भी मिलेगा? सब कुछ मिलेगा क्या? नबी का मजार भी मिलेगा? मौलाना तड़प गए, कहने लगे, बेटा सब कुछ मिलेगा, गुंबद खजरा ना मिलेगा? तो बच्चे ने कहा था, मौलाना तुमको तुम्हारा शहर मुबारक हो, मुझे मुस्तफा का शहर मदीना मुबारक। पता ये है कि मैं खाने के बगैर जी सकता हूँ, पानी के बगैर जी सकता हूँ, रोटी के बगैर जी सकता हूँ, गाड़ी के बगैर जी सकता हूँ, बंगले के बगैर जी सकता हूँ, मगर मौलाना मैं मुस्तफा के मदीने के बगैर नहीं जी सकता। बस्ती बस्ती करिया करिया, कौन बड़ा मेहमान है काबा? जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाहु अकबर। या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। जिंदाबाद। अल्लाहु अकबर। मां साहिब जमाल तैबा है, लोगों के पेट में दर्द उठ जाता है, मदीना जा रहे हो। आला हजरत फरमाते हैं, काबे का नाम तक ही न लिया, तैबा ही कहा। हाँ आला हजरत फरमाते हैं, जा तो हज के लिए रहे थे, काबे का नाम तक भी न लिया, तैबा ही कहा। पूछा था हमसे जिसने कि नुहजत की धर की है। हाँ ये मेरे मुस्तफा का मदीना है। पूछते हो ना मदीने से इश्क क्यों है? आ तुझे बताऊं, मेरे मुस्तफा का मदीना वो शहर है जिसकी बुनियाद ही इश्क पे रखी गई है। अब जरा तवज्जो चाहिए, मदीना वो शहर है जिसकी बुनियाद ही इश्क पे रखी गई है। हाँ तवज्जो करें, गाड़ी दिलवर भाई की है, उसे भी शायद इश्क हो गया है मदीने से। माशाल्लाह ये खुद दिलवर हैं। तवज्जो कीजिए, शहर मदीना वो शहर है जिसकी बुनियाद ही इश्क पे रखी गई है। अब तवज्जो करें, मेरे नबी की विलादत से 1000 साल पहले, तवज्जो है, अगर दिल कहीं और है तो फिर बातें मदीने की नहीं करने वाला मैं। हाँ जरा सारे कह दें या रसूल अल्लाह। मेरे नबी की विलादत से 1000 साल पहले एक बादशाह उठा, नाम था तुब्बा हुमैरी। तवज्जो चाहिए, नाम क्या था? तुब्बा हुमैरी। ये उठा, जबरदस्त फौज थी, जिस शहर की तरफ चल देता लोग शहर का शहर खाली कर देते थे और चाबियां इसके कदमों में डाल देते। जिस शहर को ये फतह करता था उस शहर की फौज अपनी फौज में शामिल करता था। इसकी फौज बढ़ते बढ़ते बहुत बड़ी हो गई। इसने दिल में ठानी कि मुझे पूरी दुनिया पे हुकूमत करनी है। ये नियत लेके बढ़ा वो सफर करते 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 हरम काबा के करीब जा पहुंचा, मक्का शरीफ पहुंचा। इसका उसूल था, जिस शहर में जाता उसके बाहर ये पड़ाव डाल देता। शहर के लोग खुद आते इसके डर से चाबियां सौंप देते कि ये हमारा शहर, कत्लोगारतगरी नहीं चाहिए। इसने जाके पड़ाव डाला। सुबह से शाम हो गई, मक्का शरीफ से कोई निकल के बाहर नहीं आया। इसने कहा, ताज्जुब है, मैं जहां जाता हूं मेरे जाने की खबर होती है, लोग चाबियां लेके आ जाते। ये कौन सा शहर है जिसका कोई बच्चा भी बाहर नहीं निकला? जैसे इसने बात कही ना इतनी, तो जो इसके साथ लोग थे वो कहने लगे, तुम्हें पता नहीं है बादशाह, इसे मक्का शरीफ कहा जाता है और इस शहर के लोगों का मानना यह कि इसमें खुदा है, खुदा का घर है, वो उसके सिवा किसी से नहीं डरते।
इसने जब इतना सुना इसके दिल में ख्याल आया कि एक घर की वजह से लोग मुझसे नहीं डर रहे। इसने सोचा लो मैं उस घर ही को मिटा डालूंगा। आज तरह तरह की बकवास हो रही है ना कि हम इसको तोड़ेंगे उसको तोड़ेंगे, और जालिमों हमें लावारिस मत समझ लेना। खुदा की कसम वो है हम वो हैं जिसका वारिस मदीने वाला मुस्तफा है। हाँ हमारा मालिक कमजोर नहीं है, इतना पावरफुल है। अगर इशारा करते तो सूरज को लौटा देता है, अगर उंगली उठाते तो चांद का सीना तोड़ देता है। तो तेरी औकात भी क्या है, खुदा की कसम अभी ढील है उधर से। मगर इतना भी लावारिस मत समझना कि जैसा चाहोगे तुम चबा डालोगे। हाँ बस तवज्जो करें, उसने चाहा अल्लाह का घर गिराना, उसके सर में दर्द हुआ। जैसे सर में दर्द शुरू हुआ वो कहने लगा सर में बड़ा दर्द है, दवा दी गई दर्द नहीं रुका। जो उसके साथ उसकी कौम के आलिम थे दम दरूद करने लगे दर्द नहीं रुका। जब परेशान हो गया तड़पने लगा, एक तजर्बाकार उसकी जमात का सबसे बड़ा आलिम आके कहने लगा बादशाह जरा सच बता, कहीं तूने काबा ढाने का ख्याल तो दिल में नहीं किया था। कहने लगा हाँ ये ख्याल तो आया है, अगर जिंदा रहना चाहता है तो दिल से ख्याल निकाल दे, अगर ये ख्याल दिल में रह गया तो तू जिंदा नहीं बचेगा। उसने जैसी जहन से ये बात निकाली फौरन सर का दर्द खत्म हो गया। जैसी सर का दर्द खत्म हुआ अब इसके दिल में आया कि मैं जाके सबसे पहले उस काबे की जियारत करूंगा। ये नंगे पैर आया काबा शरीफ में, इसने काबे की इमारत को देखा। आज से पहले इसके आने से पहले काबे पर गिलाफ नहीं चढ़ाया जाता था, तारीख में काबे के ऊपर सबसे पहला गिलाफ चढ़ाने वाला यही तुब्बा हुमैरी है, यही तुब्बा हुमैरी है। इसने काबे का गिलाफ सिलवाया, काबे पर गिलाफ चढ़ाया, फिर आगे सफर किया। जब सफर करते करते उस जंगल में पहुंचा जो चारों तरफ मैदान नजर आ रहा था, इसकी सारी जमात फौज चल लगी है। इसकी जमात और फौज के अंदर मौलवी भी थे, इसकी कौम के उलमा थे। उन्होंने जाकर के अचानक घोड़े रोक दिए और ठहर करके लंबी लंबी सांसें लेना शुरू कर दी। जैसी सवारियां रुकी ये बादशाह कहने लगा बात क्या है, आगे क्यों नहीं बढ़ते? तो वो कहने लगे हमें इस जमीन से मदीने की खुशबू आ रही है, मदीने की खुशबू आ रही है। तुब्बा हुमैरी ने कहा था कि मदीने की खुशबू मैं समझा नहीं, इसकी कौम के उलमा ने कहा था तुम्हें मालूम नहीं है। आखिरी नबी जलवकर होने वाला है, वो मक्के में पैदा होंगे, हिजरत करके इसी जमीन पर आएंगे। आज ये मैदान है, कल यहाँ शहर आबाद होगा और ये शहर उनका मदीना बनेगा। अल्लाह अकबर, जैसे इतना सुना था तो बहुमैरी कहता है उस नबी की शान क्या है, इसकी कौम के उलमा ने कहा था। वो इतनी बड़ी शान वाला है, इतनी बड़ी शान वाला है, जिससे मदीने वाला राजी होगा उससे खुदा राजी हो जाएगा। जब इतनी बात इसने सुनी तो बस ठहर गया, कहा यहां शहर आबाद होगा। कहा हाँ, तवज्जो है आपकी, याद रखिएगा शहर आबाद होगा। कहा हाँ, कि बताओ आने में कितनी देर है? किताबें पलट के कहने लगे आज वक्त तो करीब आ गया है लेकिन टाइम नहीं बताया जा सकता। उसने सबको इकट्ठा किया, अपनी फौज में से 300 उलामा निकाले। कितने? तुम भी बोल दो। 300 उलामा निकाले और 300 उलामा निकालने के बाद 300 घर बनाए, एक मकान दो मंजिला बनाया, दो मंजिला मकान जिसे डबल स्टोरी भी कहा जाता है। दो मंजिला मकान समझते हैं ना, क्या बोलते हैं दो मंजिला मकान? दो तल्ला। हाँ जी, दो तल्ला मकान बनाया। और उन 300 उलामा में जो सबसे बड़ा आलिम था वो मकान उसके हवाले किया, एक खत लिखा और लिखने के बाद जो सबसे बड़ा आलिम था उसको दे दिया। तवज्जो कीजिए, जो सबसे बड़ा आलिम था वो खत उसके हवाले कर दिया और दो मंजिला मकान बना के उसने कहा सुनो ये मकान मैंने आखिरी पैगंबर के लिए बना दिया है, जब वो हिजरत करके आएंगे ये मकान उनका होगा। ये मदीना शहर आबाद हो रहा है, 300 घर बनाए गए, 300 उलमा रखे गए हैं, 300 उलमा उन घरों में रहे हैं। उसके बाद ये इंतजार करता रहा, इंतजार करता रहा, तबीयत इसकी बिगड़ने लगी। इसने खत लिखा और लिखने के बाद सबसे बड़े आलिम के हवाले
हवाले किया और कहा था लो अगर मेरे बाद तुम मुस्तफा का जमाना पा जाओ तो ये खत मुस्तफा के हवाले कर देना, अगर तुम ना पा सको तो ये खत अपनी औलाद के हवाले कर देना, अगर वो भी मुस्तफा का जमाना ना पाए तो वो अपनी औलाद के हवाले कर दे। अल्लाह पर ये खत चलते चलते अब चला है वहां से, तब्बा हुमैरी का तो इंतकाल हो जाता है, अब ये खत चल रहा है 1000 साल पहले से। इधर देखो मेरा नबी मक्के की जमीन पे जलवागर हुआ है, ऐलान नबूवत फरमाया है, दीन की रोशनी मक्के से निकलकर शहर मदीना आई है, अब नबी के हिजरत की घड़ी करीब आ गई है। अल्लाह अकबर, मुस्तफा के हिजरत की घड़ी करीब आई है, मदीने में सरकार की आमद के चर्चे होने लगे हैं, आका करीम की आमद की बातें हो रही है। आप देखो तो सही तारीख उठाइए मुस्तफा के मदीने की, जरा उठिए देखो एक शहर है मदीना शरीफ, वहां पे कुछ जवान अमीर बैठे हुए हैं, वो बैठे बैठे बातें कर रहे थे, आ रहे हैं पैगंबर इस्लाम, वो मेरे मेहमान बनेंगे। कोई कहता था मेरे मेहमान बनेंगे, कोई कहता था मैंने अभी घर में रंग रोगन किया है वो मेरे मेहमान बनेंगे, किसी ने कहा मैंने नया घर बनाया है वो मेरे मेहमान बनेंगे। उन्हीं अमीरों में एक गरीब शख्स भी बैठा था जिसको दुनिया अबू अय्यूब अंसारी के नाम से याद किया करती है। जैसी नबी की आमद की बातें आपने सुनी है, कुछ न कह सके, अपनी जगह से उठे हैं, घर आए हैं, आने के बाद आकर के तन्हाई में आंसू बहा रहे हैं, माँ ने बेटे की हिचकियों की आवाज सुनी है, करीब आकर कहने लगी अबू अय्यूब अंसारी मेरे लगते जिक्र रोने की वजह क्या है, क्यों रो रहे हो, जैसे इतनी बात कही है फौरन चीख निकली अबू अय्यूब अंसारी की, रो के कहते हैं माँ सुना गए आखिरी पैगम्बर मदीने में आने वाले हैं, ए माँ मेरी ख्वाहिश थी काश वो हमारे घर के मेहमान बन जाते, काश वो हमारे घर आ जाते। माँ ने कहा बेटे परेशान क्यों होता है, वो हमारे घर भी आ जाएंगे। अबू अय्यूब अंसारी ने कहा था ए माँ मैंने अमीरों को बातें करते सुना है, कोई कहता था ये मेरे मेहमान बनेंगे, कोई कहता था मेरे मेहमान बनेंगे, ए माँ हम तो गरीब हैं वो हमारे कैसे मेहमान बनेंगे। माँ ने इतना सुना आंखें बरसी, बेटे को उठा के बाल्टी दी, फरमाया जाओ पानी लेकर के आओ। जैसे अबू अय्यूब अंसारी पानी लेकर के आए हैं, माँ ने घर के अंदर छिड़काव किया है, झाड़ू लगाई है और उसके बाद कहती है बेटे आ मैं मुसल्ला बिछा रही हूँ। अल्लाह अकबर, माँ ने मुसल्ला बिछाया है, अबू अय्यूब अंसारी माँ के पास बैठ जाते हैं और यूं माँ के हाथ उठे हैं, रो के कहती है मेरे परवरदिगार हम गरीब जरूर हैं लेकिन तेरे महबूब से हम मोहब्बत किया करते हैं, ए मेरे परवरदिगार आज मेरा बेटा तेरे महबूब के इश्क में आंसू बहा रहा है। अल्लाह अकबर, मुफस्सिरीन फरमाते हैं जितना नबी कियामत का इंतजार कर रहे थे वो सब के सब नबी से प्यार करते हैं, लेकिन ये अबू अय्यूब अंसारी हैं ये प्यार नहीं करते बल्कि मदीने वाले से इश्क किया करते हैं, और हां साहिब जो इश्क करते हैं वो प्यार करने वालों से आगे निकल जाया करते हैं। मां ने मुसल्ला बिछाया, रो के दुआ की थी, सुबह तक मां ने हाथ उठा के दुआ की है, जैसे सुबह का सवेरा हुआ है मां ने अबू अय्यूब अंसारी जी अम्मी जान का जल्दी जा महबूब को बुला के ले आ। अल्लाह अकबर, अबू अय्यूब अंसारी आए हैं और आने के बाद वहां बैठे हैं जहां पर लोग नबी के इंतजार में बैठे हुए थे। कोई कहता था कि मैं नबी को अपनी सवारी पे लेके जाऊंगा, कोई कहता था मैं अपनी सवारी पे लेके जाऊंगा, अबू अय्यूब अंसारी कहते थे नबी को मैं अपने घर लेके जाऊंगा। अमीरों ने कहा था अबू अय्यूब अंसारी हम तो सवारी पे नाज कर रहे हैं, हमारे पास तो दौलत है तू किस चीज पे नाज करता है। तो अबू अय्यूब अंसारी ने कहा था तुम्हें अपनी दौलत पे नाज है, मुझे मेरी माँ की दुआओं पे नाज है, मुझे माँ की दुआओं पे नाज है, मेरी माँ ने दुआ की है यकीन है महबूब मेरा मेहमान बनेगा। अल्लाह अकबर, अचानक अचानक मेरे नबी का सफर मदीने की तरफ है, इतने में हजरत जिब्रील को रब हुक्म दे देता है ए जिब्रील जल्दी जमीन पे चले जाओ। जैसे मेरा महबूब पहुंचे उनकी सवारी की नकेल पकड़ के अबू अय्यूब अंसारी की चौखट को छोड़ देना। अल्लाह अकबर, जिब्रील अमीन आए हैं, इधर नबी की जलवा करी हुई है, सवारी लेकर के जिब्रील चले हैं। कोई कहता था हुजूर मेरे मेहमान बने, हुजूर मेरे मेहमान बने, लेकिन आका फरमाते इसकी नकेल छोड़ दो, आज हम उसके मेहमान बनेंगे जिसके दरवाजे पे सवारी बैठ जाएगी, जिसके दरवाजे पे ऊंटनी बैठ जाएगी, हमें उसका मेहमान बनना है। अल्लाह अकबर, चौक में चक्कर लगाया सवारी ने, आकर के बैठ गई अबू अय्यूब अंसारी के दरवाजे पर। फिर सहाबा कहने लगे हुजूर हो सकता है इत्तेफाक हो, एक बार और घुमा दिया जाए। दोबारा उठाया गया, फिर आके वही बैठ जाती है, तीन मरतबा घुमाया गया, तीनों मरतबा सवारी वही बैठ जाती है। मेरे नबी तशरीफ लाए, अबू अय्यूब अंसारी के घर में जलवागर हुए हैं, जैसी आए हैं आपकी वालिदा पानी का प्याला लाई है और लाके कहती महबूब ये पानी पी लीजिए। जैसे पानी का प्याला होठ तक आया है, रब फरमाता है जिब्रील मेरे महबूब से कह दो कि यहाँ सिर्फ पानी नहीं पीना है बल्कि इस घर में बसेरा करके रहना है। अल्लाह अकबर, अब जरा तवज्जो करना, ये मकान अबू अय्यूब अंसारी का है, नबी जलवागर हुए हैं, अबू अय्यूब अंसारी मारे खुशी के उछल रहे हैं, आज नबी मेरे मेहमान है, आज नबी मेरे मेहमान है, पानी मुस्तफा पी चुके,
जब पीकर के तसल्ली में बैठे उसके बाद आका के जुमले सुनो। मेरे सरकार फरमाते हैं ए अबू अय्यूब अंसारी आज से 1000 साल पहले जो खत देकर के गया था तुब्बा हुमैरी वो तुम्हारे घर के अंदर रखा हुआ है, वो खत मुझे ला करके दे दो। आप अंदर गए हैं, पुराना संदूक खोला है, एक कब्र के अंदर तावीज वो खत रखा हुआ है, खत उठा करके दिया, मेरे नबी ने पढ़ा है। अल्लाह अकबर पढ़ने के बाद आके करीम के चश्मा ने नबुव्वत बरस जाती है। उस खत के अंदर लिखा हुआ था या रसूल अल्लाह ये मकान तो मंजिला आपके लिए बना के जा रहा हूँ, हुजूर जब आए तो इसमें आपका डेरा बसेगा, आका इसके बदले में कुछ नहीं चाहता हूँ, बस इतना चाहता हूँ जब कयामत का दिन हो आप अबू बकर को करवट में खड़ा करें, उमर को अपने बाजू में खड़ा करें, उस्मान वाली भी दाएं बाएं हो, आका से आप भी दाएं बाएं हो। आका उस वक्त में तुब्बा हुमैरी को मत भूल जाना, या रसूल अल्लाह मैं रब को गवाह बना करके आज कयामत से पहले आपका कलमा पढ़ के जा रहा हूँ। मेरे नबी ने हाथ उठा के कहा था तुब्बा हुमैरी परेशान मत हो, वक्त आने ने दे, जहाँ पे अबू बकर खड़ा होगा वहीं पे तुब्बा हुमैरी खड़ा होगा। जिंदाबाद इस्लाम, नारे तकबीर, नारे रिसाला, अल्लाह जज़ाए खैर दे बरकत अता फरमाए। हां साहिब, नारे तकबीर, नारे रिसाला, उलमाए अहले सुन्नत, मसलके आला हजरत, जमाले तैयबा कॉन्फ्रेंस, मुफ्ती हम्माद रज़ा साहब मुरादाबादी, नारे तकबीर, नारे रिसाला, अल्लाह अकबर। खत पढ़ाना अबू अय्यूब अंसारी ने फिर कदमों पे सर रखा, रो के कहने लगे आका अब तक मैं ये समझता था कि आप मेरे मेहमान हैं, लेकिन खत पढ़ के पता चला कि हुजूर हम तो आपके 1000 साल से मेहमान बने हैं। अल्लाह अकबर। ये है मेरे मुस्तफा के मदीने शरीफ की तारीख। और फिर जब कदम मेरे नबी ने रखा ना मदीने में, कुरान ने ऐलान कर दिया ला उक़सिमु बिहादल बलद व अंत हिल्लुम बिहादल बलद, व महबूब हमें शहर की कसम है। मुफस्सिरीन फरमाते हैं शहर से मुराद किसी ने कहा मक्का शरीफ है, किसी ने कहा मदीना शरीफ है। मुहद्दिस देहलवी फरमाते हैं जब तक नबी मक्का शरीफ में रहे तो कसमें मक्का शरीफ की थी, और जब नबी मदीने में आ गए तो कसमें मदीने की हो गई है। और किसी ने आला हजरत से पूछा था हुजूर मक्का अफजल है या मदीना, तो मेरे इमाम ने कहा था तैबा ना सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई है, संभल कर पांव रखना हाजियो शहरे मदीना है, कहीं ऐसा ना हो सारा सफर बेकार हो जाए। अल्लाह अकबर। ये मेरे मुस्तफा का मदीना है। हाँ साहिब, जिसकी बुनियाद ही इश्क पे रखी गई हो और फिर जब उसका नाम आए तो आशिक का दिल क्यों ना मचल जाए। हाँ, अल्लाह भला करे नस्लें आबाद हो आपकी। ला उक्सिमु बिहादल बलद, महबूब मुझे इस शहर की कसम है, व अंत हिल्लुम बिहादल बलद, क्योंकि इस शहर की गलियों ने तेरे कदमों को जो चूम लिया है। हाँ साहिब, हम उस नबी के उम्मती हैं खुदा जिसके कदमों से लगने वाली खाक की कसम इरशाद फरमा रहा है। और साहिब उसकी उम्मती हो के फिर अपने कदम देख